लेना नीली आंखों वाली जंगल की बच्ची। घने और गहरे जंगल के बीचों बीच जहां दरख्त सरगोशियां करते थे और नदियां मधुर गीत गाती थीं, एक गरीब लड़की रहती थी जिसका नाम लेना था। इसके पास ना माँ बाप थे, ना घर और ना ही कपड़ों का दूसरा जोड़ा। मगर लेना कोई आम बच्ची नहीं थी। इसकी आंखें आसमान की तरह नीली थीं, जैसे बारिश के बाद का साफ नीला आसमान, जैसे पानी में झिलमिलाती रोशनी। जंगल के जानवर इसे बहुत चाहते थे। बंदर उसके लिए दरख्तों से केले गिराते, परिंदे इसके आने पर गीत गाते और हिरन भी इसके पास बेखौफ आ जाते। एक सुबह लेना ने एक नन्हे शेर के बच्चे को बैलों में उलझा हुआ पाया। इसका पंजा जख्मी था और वो रो रहा था। लेना इसके पास गई और नरमी से बोली, डरो मत, मैं हूं ना। और जब इसकी नीली आंखें शेर के बच्चे से मिले तो वो पुरसुकून हो गया। लेना ने इसे आज़ाद किया और उसका जख्म साफ किया। इस दिन के बाद वो शेर का बच्चा, जिसका नाम उसने राका रखा, हमेशा उसके साथ रहा। इसके बाद अजीब और गरीब बातें होने लगे। एक चमकती हुई गार सिर्फ लेना के कदम रखने पर रोशन होती। फूल उसके छूने से फौरन के नल जाते। परिंदे रात के अंधेरे में भी इसका पीछा करते। और रातों को हुआ में सरगोशियां सुनाई देती, जैसे कोई इसे नाम लेकर बिला रहा हो। एक शाम जब वो एक बड़े दरख्त के नीचे आराम कर रही थी, चांदनी उसके चेहरे पर पड़ी। इसकी नीली आंखें चमकने लगे और तब एक जगमगाता हुआ अलिफालू नीचे यात्रा। तुम जंगल की बच्ची हो, इसने कहा। पूरे चांद की रात पैदा हुई, आसमान जैसी आंखों वाली, जमीन जैसी रूह वाली। जंगल ने तुम्हें चाना है। लेना ने हैरत से पूछा, मैं? हाँ, अलिफालू बोला। अंधेरा करीब आ रहा है। सिर्फ तुम ही जंगल की असल ताकत को जगा सकती हो। इसी रात जंगल में आग लग गई। कुछ लोग दरख्त काट रहे थे और जानवरों को डरा रहे थे। लेना राका को साथ लेकर आग की तरफ दौड़ी। जब वो शोलों के सामने खड़ी हुई, इसकी आंखें नीले नूर से चमकने लगे। जमीन लरज उठी, दरख्त हिलने लगे, बेलें जिंदा हो गईं। आसमान साफ था मगर बारिश बरसने लगी। जंगल ने लेना की पुकार सुन ली थी और उसका जवाब दिया। जब सब खत्म हुआ, जंगल महफूज था। अजनबी लोग भाग चुके थे और लेना, वो गरीब लड़की जिसकी नीली आंखें थीं, अब सिर्फ जंगल की बच्ची नहीं रही। वो जंगल की मुहाफिज बन चुकी थी।